दोस्तों बात करेंगे हम कफ यानी कि खांसी के बारे में। दोस्तों खांसी जो होता है एक कॉमन डिजीज़ हो चुकी है आजकल जैसे मौसम जो बदल रहा है जिसकी वजह से और लंग्स में इन्फेक्शन जो हो रहा है उसकी वजह से भी आपको खांसी की समस्या हो सकती है। दोस्तों इसको ठीक करने के लिए मैं आपको एक स्क्रीन पे जो सिरप का नाम दिख रहा है इसका नाम है संफा जो कि एक होम्योपैथी मेडिसिन है। इसको आप 10 एमएल ले सकते हैं दोनों टाइम, 2 से 3 टाइम भी ले सकते हैं। आपको खांसी की समस्या जिसके अकॉर्डिंग उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। ये जो समस्या आपको ठीक कर देता है संफा सिरप जो होता है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो आईडी को फ़ॉलो करें और वीडियो को शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।